सर्दियों के अंदर गाड़ी के अंदर डीजल इंजन या पेट्रोल इंजन को स्टार्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, इस किस्म का हमारे पास एक इलेक्ट्रिकल हीटर होता है मैग्नेटिक। तो ये मैग्नेटिक हीटर होता है, तो हम क्या करते हैं, इसको ना इस तरह ये चिपक जाता है। तो हम क्या करते हैं कि इसको उठा के इस मैग्नेट को जो है गाड़ी के अंदर इंजन ब्लॉक के ऊपर इसके अंदर लगा देते हैं, अंदर गाड़ी के अंदर। और ये प्लग जब हम इलेक्ट्रिकल से लगा देते हैं तो ये पूरे गाड़ी के इंजन को गर्म कर देता है, जिससे इंजन को स्टार्ट करने में बहुत आसानी हो जाती है।